नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर वीके वर्मा। सर्दियों के मौसम में हमेशा लोगों की कफ की शिकायत ज़्यादा रहती है। लोग खांसी की शिकायत से बहुत परेशान रहा करते हैं और नाना प्रकार के अंग्रेजी दवाएं खाया खाया करते हैं, फिर भी उनको कोई आराम नहीं मिलता है। तो होम्योपैथिक में खांसी की समस्या से निजात पाने की सबसे रामबाण दवा हिपर सल्फर 30 पोटेंसी की मात्रा 4-4 बूंद सुबह दोपहर शाम लेने से बहुत जल्दी ही आराम मिल जाती है। धन्यवाद।